ट्रेन रुक में जाए मेरे स्टीयरिंग व्हील ना दोस्त, होने इस से वीडियो जब को ट्रेन पूरा जंगल में देखना। पहुंचती है तो ये मूवेबल टंग क्या रेल्स सिखाया ही जा रहा ट्रेन है, के पूरा आगे के वीडियो को डायरेक्शन को देखना है। डिटरमाइन करती है। पॉइंट मैन के लीवर को खींचने से टंग रेल्स मूव करते हुए ट्रेन को वीडियो दूसरे बहुत ट्रैक पे तो ले मज़ेदार होने जाएगी, वाली है, लेकिन ध्यान से देखा पूरा जाए वीडियो तो को इस देखना। डिजाइन में एक प्रॉब्लम है जिसकी वजह से इस पॉइंट पे टकरा के ट्रेन पटरियों पे से उतर जाएगी। अब इसे सॉल्व करने के लिए यहाँ हाँ विंग सही बात रेल्स है, और चेक रेल्स लगाई जाती हैं ताकि ट्रेन एक सेफ टर्न ले सके। अब बिल्कुल लीवर अच्छा को है। लेफ्ट पोजीशन में करने से ये ट्रेन डायरेक्शन फॉरवर्ड घुमा पाथ को दिया, एक्सेस कर सकेगी और वहीं इस लीवर को इंडिया राइट में क्रॉस कर कर गया। ट्रेन को टर्न कराया जा सकता है।